क्या आपकी वॉशिंग मशीन से धुले कपड़ों में से अब वो पहले जैसी चमक नहीं रही है? क्या आपके कपड़ों से हल्की बदबू आ रही है? सावधान, नॉर्मल वॉश से मशीन के ड्रम के पीछे जमी गंदगी सिर्फ कचरा और बैक्टीरिया साफ नहीं होती। यह गंदगी आपके कपड़ों में बीमार बना सकती है। लेकिन अब फिक्र मत कीजिए, सावरिया सेठ इलेक्ट्रिकल एंड सर्विसेज लेकर आए हैं आपके वॉशिंग मशीन की डीप क्लीनिंग सर्विस। हमारे एक्सपर्ट टीम आपकी मशीन को अंदर से पूरी तरह खोलकर हाई प्रेशर एवं सेफ केमिकल्स से चमकाएगी। मशीन चलेगी मक्खन जैसी और कपड़े धुलेंगे बिल्कुल हाइड्रोजेनिक। आपकी वॉशिंग मशीन की लाइफ बढ़ाने के लिए आज ही सवारिया सेठ इलेक्ट्रिकल को कॉल करें। धन्यवाद।